नमस्कार दोस्तों, हिचकी रोकने के घरेलू उपाय। पहला, हिचकी से छुटकारा पाने के लिए आप दिन भर में 2 से 3 इलायची खा सकते हैं। दूसरा, 1 चम्मच ऑर्गेनिक रॉ शुगर, जिसे हिंदी में देसी खांड भी कहते हैं, इसके साथ 1 से 2 ग्राम काली मिर्च पाउडर मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। ऐसे ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।